नमस्ते, वाव क्रिएशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। तुलसी स्टीम के क्या क्या फायदे हो सकते हैं, कौन कौन सी बीमारी में तुलसी स्टीम लेना जरूरी होता है, आज हम इसके बारे में जानेंगे। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगता है तो सभी के साथ जरूर शेयर करें। नए दर्शक पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। बहुत सारे लोग लेते हैं और अगर आप भाप लेते हो तो बहुत सारी बीमारियों को आप सही कर पाते हैं। अगर आपको थोड़ा सा भी सर्दी जुकाम लगता है तो आप स्टीम जरूर लीजिए और तुलसी वाली स्टीम आपको काफी ज्यादा फायदा पहुंचाएगी। यानी कि अगर किसी व्यक्ति को सर्दी जुकाम लगता है और दिन भर के अंदर वो 3 से 4 बार के अंदर स्टीम लेता है तुलसी वाली, तो उसको काफी ज्यादा फायदा पहुंचता है। कफ बिल्कुल नहीं जमता है और सर्दी जुकाम में जैसे कि आपका नाक जाम हो चुका है या फिर नाक में से पानी निकल रहा है तो उसमें आपको काफी आराम आता है। अगर किसी व्यक्ति को कफ बहुत ज्यादा जमता है और जैसे कि पूरे फेस पर दर्द महसूस होता है, आपको लगता है कि जैसे यहाँ पर पूरा कफ जम चुका होता है, तो भी आप इस प्रकार से भाप ले सकते हैं। अगर आपके नाक की हड्डी बढ़ी हुई है या नाक का मांस बढ़ा हुआ है तो भी आप तुलसी स्टीम जरूर लीजिए। अगर किसी व्यक्ति का सिर दर्द की समस्या है या फिर अगर आपके चेहरे पर बहुत ज्यादा पिंपल्स होते हैं, बहुत ज्यादा दाग धब्बे हैं, तो भी आप तुलसी स्टीम ले सकते हैं। इस स्टीम को बनाना भी बहुत ही आसान है। अगर आपके पास ताजा तुलसी के पत्ते हैं तो आप उसको डाल सकते हैं और अगर आपके पास तुलसी की ड्रॉप है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। लेकिन तुलसी की जो आप स्टीम लेंगे सर्दी जुकाम को बिल्कुल सही कर देगी। अगर आपको सर्दी जुकाम के अंदर आप दूसरी दवाइयां गोलियां लेते हैं तो आपको काफी ज्यादा नींद आती है, आप बहुत ज्यादा थके हुए महसूस करते हैं, शरीर में खून की कमी भी होने लगती है। लेकिन इस तरह से अगर आप स्टीम लेते हैं और अगर आप थोड़ा सा ख्याल रखते हैं तो आपका सर्दी जुकाम बिल्कुल सही हो जाता है। तो चलिए देख लेते हैं कि स्टीम को किस तरह से बनाना है। तो इस स्टीम को जरूर लीजिए, कम से कम दिन के अंदर 3 से 4 बार, जिससे कि आपका सर्दी जुकाम बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर वीडियो यूजफुल लगा है तो सभी के साथ शेयर करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट जानकारी के साथ में। थैंक यू सो मच।